हेलो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग दूसरे जंगल में आ चुके हैं। अपनी बकरियां लेके मैं आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं दूसरा जंगल है, बहुत घना जंगल है। रास्ते में पूरा बस कुट्टी उट्टी है। जंगल का नज़ारा आप लोग को चलिए दिखाते कितना खतरनाक है। हमारी बकरियां थोड़े पास में आए तो चलिए दिखाते। हेलो फ्रेंड्स, हमारी बकरियां खिला चुकी हैं जंगल में। आप देख सकते हैं कितना शानदार जंगल है। सारी बकरियां एंट्री मार चुकी। कितना बड़ा जंगल है। जंगल के बीच में अब बांस कोटे के बीच में से रास्ता गया हुआ है। गजब लुक। सारी बकरियां हमारी आ चुकी है। फ्रेंडली दोस्तों, हम अकेले ही आए हैं इस जंगल में। लेते इसको बोलते हैं चीता रहते इसमें। चलिए देखते चीता मिलता है या नहीं कि झूठे लोग। खतरनाक कितना लग रहा है कि इसमें रहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा खतरनाक है।